حي على الفلاح أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر صدق اللہ العظیم۔ محترم سامعین کرام، ابھی آپ لوگوں کے سامنے سورۃ المدثر کی ابتدائی 7 آیات کی تلاوت کی گئی ہے۔ یہ پروگرام سیرت النبی کا جو ہے سلسلے وار 2 ہفتے سے جاری ہے، یہ 3rd ہفتہ ہے۔ ہم لوگ سیرت النبی میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 40 سال تک پہنچ گئے تھے۔ سرسری طور پر اس کو یادہ کر لیتے ہیں تاکہ بچوں کو بار بار بتانے سے یاد ہو جائے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش جو ہے 571 عیسوی میں ہوئی تھی، اور جس وقت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے تو اتفاق کی بات ہے کہ والد محترم انتقال کر گئے جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم ماں کے پیٹ ہی میں تھے، تو یتیم پیدائش ہوئی۔ پھر اس کے بعد جو ہے امی جان نے پرورش کی، دودھ پلانے کے غرض سے جو ہے ان کو دیہات میں جو ہے حلیمہ سعدیہ کے حوالے کیا گیا، اور 4 یا 5 سال محمد صلی اللہ علیہ وسلم دیہات میں 7 قبیلے جو طائف کے پاس ہے یا حنین کے پاس ہیں وہاں پہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم زندگی گزارے، اور اس کے بعد واقعہ شق و صدر کا واقعہ پیش آیا جو ایک بہت بڑا معجزہ تھا۔ اس کے بعد جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے والدہ کے پاس آ جاتے ہیں، والدہ جو ہے پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہایت شفقت و محبت سے پرورش کرتی ہیں، اور پھر اپنے گارجین عبد المطلب سے اجازت لے کر کے ان کے ساتھ مدینہ جانا چاہتی ہیں، کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا انتقال مدینہ ہی میں ہوا رہتا ہے۔ اب مدینہ چونکہ اس کا پرانا نام یثرب ہے، وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مدینہ جاتے ہیں تو اس کا نام مدینۃ الرسول پڑ جاتا ہے، یہ رسول کا شہر۔ اب چونکہ کوئی بھی نام بار بار لینا پڑتا ہے تو آدمی جو اس کو شارٹ کر دیتا ہے، تو پھر وہ مدینہ مانے سٹی، شہر۔ لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم امت مسلمہ کو جو ہے یہ مدینہ سے بہت زیادہ لگاؤ ہے، تو اب وہ مدینہ صرف کہنے میں مزہ نہیں آیا تو انہوں نے پھر اس میں ایڈ کیا مدینہ منورہ یا مدینہ طیبہ، تو آج جو ہے اس کو مدینہ طیبہ کہتے ہیں یا مدینہ منورہ کہتے ہیں۔ تو یثرب وہاں گئی، ساتھ میں جو ہے عبد المطلب تھے، اور پھر عبداللہ جو والد تھے ان کی ایک خادمہ تھی ام ایمن، وہ بھی ساتھ میں تھی۔ پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے جو 6 سال کی عمر میں تھے، اور عبداللہ تھے، یہ بی بی آمنہ تھی۔ 20-25 روز وہاں رہنے کے بعد جب واپسی ہو رہی تھی تو ابوا کے مقام پر بی بی آمنہ کا جو ہے کی طبیعت خراب ہو گئی، اور وہ ٹھیک نہیں ہو پایا، وہیں انتقال کر گئی۔ تو اس طرح سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے والد اور والدہ دونوں جو ہے مدینہ کے آس پاس جو ہے دفن ہیں، اور ان کے جو ہے قبر مبارک وہاں ہیں۔ پھر عبد المطلب لے کر کے آئے، بہت پیار سے رکھے، لیکن قسمت کو آزمانا تھا اور عبد المطلب بھی جو ہے 2 سال کے بعد انتقال کرے۔ میں اس لیے بار بار اس کو ریمائنڈ کرتا ہوں، ریپیٹ کرتا ہوں کہ یہ بات ہم لوگوں میں سے ہر ایک کے دماغ میں بیٹھ جانی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ احزاب میں فرمایا ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، تم میں سے ہر ایک کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے، رول ماڈل ہے۔ تو اس لحاظ سے اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تیار کیا کہ کل ہو کر کے کوئی امتی یہ نہ کہہ سکے کہ میں دین کے لیے قربانی نہیں دے سکا، کیونکہ میں خود قربان تھا، میں خود یتیم پیدا ہوا تھا۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے تو والد تھے، تو وہ اگر جو ہے ان کو جو اچھے سے پڑھائے لکھائے تو وہ کر دی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تو والدہ تھی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو بیک گراؤنڈ بہت مضبوط تھا، تو کل ہو کر کے کوئی امتی ایسا نہ کہہ سکے، جس کے وجہ سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ نے شروع دن سے ایسے اٹھایا کہ جو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم دنیا میں لوگوں کو آزمانے کے لیے پیدا کیے ہیں، تو یہ آزمائش دیکھو کہ جو جتنا میں اس سے قریب رہے گا اتنا اس کو میں آزماؤں گا تاکہ اتنا اعلیٰ درجہ میں دے سکوں۔
इस लिहाज से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आजमाइश जो है माँ के पेट ही से शुरू हो गई कि वालिद का साया उठ गया, वालदा का साया उठ गया, फिर उसके बाद जो है दादा अब्दुल मुत्तलिब जो है उछल बसे, 8 साल की उम्र में जो है दादा भी निकल गए। उसके बाद जो है चचा अबू तालिब जो है गार्जियनशिप का जो रोल अदा करने के लिए कमर कस लिए और दिल से मोहब्बत करते थे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, बेटे के तरह मानते थे, बल्कि कभी कभी तो ऐसा लगता है कि बेटों से भी ज़्यादा लाइक करते थे। लेकिन वो मजबूर बहुत थे हालात से, उनकी औलाद ज़्यादा थी और इनकम कम था, क्योंकि शरीफ तो बहुत थे लेकिन यकीनी बात है कि कमाई के लिहाज से थोड़ा सा डाउन थे। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है बहुत बेटों की तरह मानते थे, लेकिन पूरे जो है अखराजात सही से जो है निभा नहीं पा रहे थे। तो एक मरतबा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर के जो शाम जा रहे थे तिजारत, बुहेरा राहिब ने जो मशवरा दिया तो उसके लिए उससे वापस कर दिया। फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लगा कि नहीं, घर में खर्ची कम है और मैं कुछ ना कुछ तो लड़का हूँ तो कुछ ना कुछ हाथ बटाऊँ। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के वालों की बकरियाँ चरा करके अपने घर को सपोर्ट की, वालिद की जो चचा जो वालिद के दर्जे में थे उनको सपोर्ट की। उसके बाद जैसे ही जो है बुलूगत की उम्र को आए और फिर जो होश संभाल लिए तो वैसे फिर बिजनेस वगैरह करने लगे, और फिर जो है चचा अबू तालिब को तो बिल्कुल टेंशन ही फ्री कर दी। यहाँ तक कि फिर जब घर बसाए हैं 25 साल में, तो फिर चचा अबू तालिब को जो है जो बेटा था अली रज़ी अल्लाह ताला छोटे से थे, उनको कहा कि ये मुझे दे दीजिए, मैं इनको संभालूंगा, कुछ बोझ आपका कम हो जाएगा और मेरे बेटे के मानिंद रहेगी। तो इस लिहाज से अबू तालिब को अपना बेटे के मानिंद, घर से रिश्ते में तो भाई थे लेकिन उम्र के लिहाज से एज के लिहाज से बेटे के मानिंद थे, तो उनका एक बोझ कम करने के लिए अबू अली रज़ी अल्लाह ताला को अपने घर में रख लिया। अब जो है शादी हुई अली रज़ी अल्लाह ताला मोहम्मद सल्लम हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला से, उसमें भी अरब के माशरे के लिहाज से जो भी टैलेंटेड हो, हाशमी ख़ानदान का हो, बिजनेसमैन हो, तो अब यकीनी बात है कि किसी भी लड़की को अगर वो पैगाम में निकाह देते तो यकीनी बात है हर जगह कबूल ही कबूल होना था, क्योंकि किसी भी लिहाज से कोई कमी नहीं थी, खूबसूरती के लिहाज से, ख़ानदान के लिहाज से, शराफत के लिहाज से, इनकम के लिहाज से, हर लिहाज से फिट थे। लिहाजा लेकिन कुदरत का फैसला ये हुआ कि हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला बढ़ करके पैगाम में निकाह देते, अब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसी लिहाज से तैयार करना था, लिहाजा उन्होंने सीरत को जो है रिस्पांस दिया और फौरन जो है निकाह के लिए तैयार हो गया। तो आप देखेंगे हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जिस वक्त पैगाम में निकाह दी हैं, वह 3 शोहरों से बेवा थी और फिर जो 40 साल की उम्र में थी। अब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्कुल जो है बाका जवान थे, 25 साल के थे, 15 साल का डिफरेंस था। आम तौर से लड़के जो है 40 साल के होते हैं, लड़कियां 25 साल के होते हैं, यहाँ पर लेकिन उल्टा मामला था। लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मेरे निगाह में सीरत अहम है। और फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी ज़िंदगी उनके साथ खुश व खुर्रम निभाएं, बिल्कुल प्यार मोहब्बत वाली जो इंजॉय होती है और एक दूसरे से अफेक्शन लव जो होती है, वो सारे चीज़ शामिल करके ज़िंदगी गुजारें। और सबसे बड़ी बात यह है कि हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के जब तक ज़िंदा रही तब तक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेकंड शादी नहीं की। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो 1-2 साल नहीं रही, 25 साल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निकाह में रही हैं। तो 25 साल तक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेकंड शादी नहीं की। तो अब 25 साल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शादी नहीं किए, तो इसका मतलब 25 से पहली शादी हुई है, तो अब खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो है वो 65 की हो गई थी, क्योंकि वो 40 की थी, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है अब जो 50 के हो गए हैं। तब जाकर के जब उनका इंतकाल हो गया है और जवान जवान बच्चियां थी, तब क्या करें, तो फिर शादी का जो है आगाज़ हुआ है। और फिर यकीनी बात है कि शादी तो लाइन लग गई, 9-10 शादियां हुई, क्योंकि उसका पर्पज़ ये था कि दीन के तकाजे इतने आ रहे थे कि यकीनी बात है कि उसके पॉइंट ऑफ व्यू से जो है शादियाँ हो रही थी। उसके अलग अलग रीज़न थे, जैसे जैसे सीरत नबी डेवलप होती जाएगी हम उस पर रोशनी डालते जाएंगे, लेकिन किसी भी ऑनेस्ट आदमी को समझने के लिए काफ़ी है कि अगर कोई नफ्स के लिए शादी करेगा तो जवानी में ज़्यादा शादी करेगा, अगर कोई नफ्स के लिए शादी करेगा तो फिर जो है कवारी से पहली शादी करेगा, कोई बेवा से शादी करके जो है 25 साल नहीं निभाएगा। तो इस लिहाज से यकीनी बात है कि आप कोई भी जो ऑनेस्ट आदमी है तो रीज़न खोजेगा कि भाई जो 50 साल की उम्र तक एक आदमी पूरी कामयाब ज़िंदगी है, बिजनेसमैन है, हर चीज़ है, उसके बाद भी एक ही शादी बेवा से शादी करके उसको निभा रहा अच्छे तरीके से खुशी कर रहा हूँ, और फिर 50 साल के बाद जो है पेदर पे शादी हो रही है, तो इसका मतलब यह है कि वो नफ्स रीज़न नहीं है, कोई और रीज़न हो, तो हर ऑनेस्ट आदमी को आराम से मिल सकता है। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और आजमाइश हुई उस लिहाज से,
वो आजमाइश क्या हुई कि उस माशरे में लड़के की पैदाइश को बहुत ज़्यादा जो डिग्निटी दी जाती थी, लेकिन लड़कियों की पैदाइश को बहुत ज़्यादा जो है एक जो है नहुसत माना जाता था, एक ऐब माना जाता था, एक इंसल्ट माना जाता था। यही वजह है कि कुरान में भी आया है वाइज़ल मऊदत सोलत बई ज़मिन कतलत, जब नौमौलूद बच्चियों से पूछा जाएगा कि तुम्हें किस रीज़न के तहत कत्ल किया गया था। तो ये हर ख़ानदान वाले तो नहीं करते थे, लेकिन कुछ लोग ऐसा करते थे। तो उसमें जो है आप देखेंगे कि अल्लाह तबारक व तआला ने पहला बेटा जो अता किया है वो तो कासिम है, बेटा ही अता किया, तो उनका नाम कासिम रखे, उसी पे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुन्यत पड़ गई, अबुल कासिम अबुल कासिम। लेकिन उसके बाद जो है चार बेटियां लगातार पैदा हो, ज़ैनब, रुकैया, उम्मे कुलसुम, फातिमा। अब बेटा जो पहला पैदा हुआ था तो बड़ी खुशी हुई, लेकिन वो कुछ ही दिनों के बाद इंतकाल कर गए। अब बेटियां जो पैदा हो रही हैं तो ठीक है, अल्लाह की नेमत है, कोई मसला नहीं है, और बेटी पैदा की खबर सुन के तो अच्छे अच्छे के थोड़े से झूठी पड़ जाती है, लेकिन दो तीन मिनट के बाद ठीक हो जाता है कि ठीक है। और घर में तो फिर बच्चियां ही अच्छी लगती है, क्योंकि वही बात मानती है, अदब करती है, बेटा तो इतना परेशान करता है कि दिमाग ठीक कर देता है। तो इस लिहाज से जो है बेटियाँ पैदा हुई तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई प्रॉब्लम नहीं था, ठीक है, अल्लाह ताला की नेमत है, औलाद भी, बेटा भी है, बेटी भी है, दोनों के अपने अपने जो है ये रहते हैं, अहमियत रहती है। लेकिन आप देखिए अरब का माशरा है तो उसमें बेटियों को जो है रिस्पेक्ट नहीं दी जाती है और अच्छा नहीं माना जाता है, लेकिन अल्लाह ताला पे दर पे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेटियाँ दे रहा। अब बेटा दिया तो अल्लाह ताला ने उठा लिया, अब बेटी दिया तो अल्लाह ताला उसको बचा लिया। चार बेटियाँ लगातार पैदा हुई और चारों बच गई। अब फिर एक बेटा पैदा हुआ अब्दुल्ला, तो वो भी जो है इंतकाल कर गया, जिसके वजह से आप देखेंगे कि अबू लहब जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचा था, लेकिन कितना कैरेक्टर का गिरा था ये तो आगे आगे बात आएगी, लेकिन कैरेक्टर के गिरने की इंतहा पहले ही आप ले लीजिए कि उनका तो पोता था, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो भतीजा थे अबू लहब, लेकिन दीन की दुश्मनी में वो इतना ज़्यादा हसद में आगे बढ़ गया था कि अब्दुल्ला जो लास्ट बेटा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के थे हज़रत खदीजा से, छः औलाद जो इनसे हुई है, एक मारिया किब्तिया से इब्राहिम, तो इसकी जब मौत की खबर आई है तो वो खुशी से झूम उठा शौहर बीवी। अब फिर जो ये न्यूज़ जो है सैड बनाने के बजाय गुड न्यूज़ बना करके खाने काबा में दोस्तों से जाकर शेयर किया है, और शेयर भी ऐसे किया है कि मोहम्मद नऊज़बिल्ला अबतर हो गए, यानी नस्ल कट गई, ठीक है अभी ये परेशान कर रहे हैं दावत के जरिए से, लेकिन इनके आंख बंद डब्बा का है, बस इनके बाद मामला फिनिश हो जाएगा, क्योंकि एक बेटा पहले इंतकाल कर गया, दूसरा बेटा अब इंतकाल कर गया, अब चार बेटियां हैं तो बेटियों से तो नस्ल नहीं चलती है, वो तो जिस घर में जाएगी वहां से नस्ल चलेगी। तो ये अबतर हो गया, अबतर हो गया, अबतर हो गया, खुशियां मना रहा था तो अल्लाह ताला को जलाल आ गया, कहा कैसे अबतर हो गया, रूहानी बेटे मैं इतना दूंगा कि तुम्हारा दिमाग खराब हो जाएगा। और आज भी आप देख लीजिए कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वाहिद पर्सनालिटी ऐसी है जो अल्लाह ताला के बाद सबसे ज़्यादा उनका नाम लाउड स्पीकर से लिया जाता है, दुनिया में कोई ऐसा गोशा नहीं है जहाँ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम न लिया जाता, कोई ऐसा सेकंड नहीं है जिस पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लाउड स्पीकर से नाम न लिया जाता, जहाँ पर अल्लाह का नाम लिया जाता है तो सेकंड नंबर पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह तो अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, हर जगह अजान होती है, हर जगह ये जो इकामत होती है, तो हर सेकंड में कोई टाइम ऐसा नहीं, इसीलिए नमाजों का टाइम भी मुख्तलिफ मुख्तलिफ है, लिहाजा कहीं ना कहीं पूरे इंडिया में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम प्यार मोहब्बत से लिया है। और जहाँ तक रिस्पेक्ट की बात है तो आप देख लीजिए पाकिस्तान में अभी जो मामला हुआ है आसिया का, कि वो गुस्ताखी का मामला ना, बड़े से बड़े पोप को गुस्ताखी हो जाए लोगों के जो कान पर बलने पड़ते, लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शान में अगर जो है ज़र्रा बराबर भी गुस्ताखी हो जाती है तो मुसलमान उसको कितना सेंसिटिव इश्यू बना देते हैं, उसको गाली दे तो चलेगा लेकिन उसके प्रॉफिट गाली दे नहीं चलेगा। तो इस लिहाज से रिस्पेक्ट मामला कितना है, यह आप अल्लाह ताला ने कहा कि तुम हमारे रसूल को क्या बोलते कि वो अबतर हो गए, जड़ कट गया, नस्ल खत्म, इन्ना आतेना कल कौसर फसल रब्बक वनहर इन्ना शानिया का हो अबतर, उसकी जड़ कट गई, तुम्हारे दुश्मन की जड़ कट गए, अबू लहब का नाम लेने वाला आज कोई है, या अबू लहब के नाम पे कोई नाम रखने वाला है, कोई किसी ने अपने बेटे का नाम हिंदू भी रखा अपने बेटे का नाम अबू लहब, तो ये अल्लाह ताला ने वहीं से चैलेंज दे दिया कि ये जो है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या कहेगा कि ये अबतर हो गए,
उनको तो रूहानी बेटे इतने देंगे कि दुनिया के हर कोशे में रहेंगे, उनका नाम लेंगे। तो इस लिहाज से जो है आप देखेंगे छह औलाद हुई लेकिन दो बेटे चार बेटियां, तो दोनों अल्लाह के प्यारे हो गए। चार बेटियां वो सब जिंदा हैं, ठीक हैं। अब बेटियों का मसला बस ये रहता कि शादी हो जाए तो साई ऑफ रिलीफ आ जाता है, खाली वही तो एक टेंशन रहता है कि अच्छे से निभा हो जाए। और उसके बाद तो ज़्यादातर उम्मीदें तो अपनी बेटियों ही से रहती है कि ये फ्यूचर में हमें कभी ना किसी हाल में नहीं छोड़ेगी, खिदमत करेगी और अच्छे से दफनाएगी। लेकिन जैसे जैसे हर एक की शादी होती जा रही है उसके बाद उनकी वफात शुरू होती है। सबसे पहले ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला की जो वफात होती है, फिर रुकैया की होती है, फिर उम्मे कुलसुम की होती है, फिर जो है फातिमा की लास्ट में हो जाती है। यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जो है एक ही जो है तो उस लिहाज से जो है आप देखेंगे कि कोई भी आदमी हमारे यहाँ अगर इस तरह के कोई मौलाना की पर्सनालिटी हो तो लोग कहेंगे अल्लाह इनसे नाराज़ है, क्यों ऐसा हो रहा है कि बेटा हो रहा है तो मर जा रहा है, बेटी है तो जिंदा रह रही है, बेटी फिर जवान हो रही है, शादी हो जा रही है फिर वो मर जा रही है, जवान बेटी जो है रुख्सत हो रही है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है सात आला औलाद में से छः को जो है ख़ुद कंधा दिए, तो हर आदमी कहेगा कि ऐसा क्यों हो रहा, कुछ ना कुछ गड़बड़ी। तो ये अल्लाह ताला ने पहले बता दिया कि दुनिया में किसी को नवाज़ देना, किसी को अल्लाह ताला जो है इम्तिहान लेना, ये इस बात की दलील नहीं है कि मैं उससे नाराज़ हूँ या मैं उससे खुश हूँ। किसी का आजमाइश में ज़्यादा कर देता हूँ और किसी को जो है मैं नेमत से ज़्यादा ये कर देता हूँ। तो ये जो है शुक्र का इम्तिहान रहता है, ये सब्र का इम्तिहान रहता है। तो इस तरह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने डेवलप किए। फिर उसके बाद जो है 35 साल की जब उम्र हो गई तो हजर अस्वद वाला मामला आया जो मैं सुनाया था। फिर अखलाकी लिहाज से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो ज़ैद बिन हारसा ने जो है सपोर्ट दिया है, जिसके वजह से पूरे जो है मशहूर हो गए मोहम्मद सल्लम के, ग़ुलाम जो है अपने बाप के साथ जाना तैयार नहीं है मोहम्मद सल्लम को छोड़ कर के। तो एक लिहाज से मोहम्मद सल्लम बहुत ही फेमस पर्सनालिटी मक्के में हो गया। यहाँ तक कि जब मोहम्मद सल्लम आते थे हरम में तो ये मक्के वाले जो सरदार लोग बैठे रहते थे तो वेलकम जो है अजीब अंदाज में करते थे, कहते थे जा सादिक जाल अमीन, ये नहीं कहते थे मोहम्मद आ गया, जा सादिक जाल अमीन, मोहम्मद जय अमीन आ गया, सादिक आ गया, यानी जो लाइफ में कभी झूठ नहीं बोला, जो लाइफ में कभी खयानत नहीं किया वो आ गया। तो इस तरह से जो है खुद जो वालहाना अंदाज में ये करते थे। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद जो है एक हदीस में फरमाते हैं कि ये बुत पूजा वगैरह, मूर्ति पूजना, ये सब नजर नियाज खाना, ये सब मुझे पहले से एलर्जिक रहा है। लेकिन मेरी लाइफ में से 40 साल नबी बनने से पहले सिर्फ दो मामला था जहाँ पर जो कदम फिसलने के चांस थे, लेकिन अल्लाह ताला ने बचाया क्योंकि अल्लाह ने बाद में नबी बनाना था। नबी जो होता है वो पैदाइशी नबी होता है, बाद में उसका ऐलान होता है। तो 40 साल में ऐलान हो तो नबी तो बाय नेचर जो है बाय बर्थ नबी रहता है, लेकिन उसका एक टाइम रहता तब उसको इजहार किया जाए। वो बोलते हैं मोहम्मद सर जब मैं बकरियां चराता था जिस उम्र में, तो उसी उम्र में जो है मक्के में कुछ नाच गाने भी होते थे रात में, तो सब नौजवान लोग जाते थे, तो अब ढोल ढमाका बजा तो दूर का ढोल सुहाना होता, तो मुझे भी लगा कि मैं भी जाऊँ थोड़ा सा देखूँ इंजॉय करूँ। तो मैं अपने साथी चरवाहा से कहा कि ऐसा कर सकते क्या कि आप थोड़ी मेरी बकरियाँ देख लीजिए, अब मैं भी रात में थोड़ा सा इंजॉय करके आ जाऊँ। तो उन्होंने कहा ठीक है जाइए। तो जैसे ही मैं गया, पैदल जा रहा था, रेगिस्तान था, तो अब रात में जो है ठीक है 9-10 बजे प्रोग्राम शुरू होता है, मगरिब बाद चलना शुरू किया, कुछ देर जाने के बाद मैं थक गया, थकावट महसूस हुई, तो ऐसा लगा कि थोड़ा बैठ करके आराम कर लेते हैं, अब फिर जब थोड़ा सा फ्रेश हो जाएंगे तो फिर आगे चलेंगे और आधा एक घंटा में पहुँच जाएंगे। लेकिन जैसे ही मैं बैठा हूँ सुस्ताने के लिए, वैसे ही नींद का गलबा आ गया, और नींद का इतना गलबा आया कि फिर तो कल होकर के जब सूरज की रोशनी पड़ी है तभी मेरी आँख खुली है। तो इस तरह मैं तो अफसोस कर रहा था सोच के मैं मिस हो गया, अब दोस्त ने मुझे चांस भी दिया और फिर भी मैं उसका जो फ़ायदा नहीं उठा पाया, सो गया, तो अपने आप को ख़राब भी लगा। लेकिन खुद हर आदमी जानता है कि कभी कभी कोई काम ख़राब लगता है लेकिन वो फ्यूचर में अच्छा रहता है। तो फिर मैंने जो है वो उसका शौक तो था मुझे, जवानी का आलम था, तो फिर मैंने अपने दोस्त से कहा कि देखो भाई वो तो मेरा चांस तो ख़त्म हो गया था, मैं उसको फ़ायदा उठा नहीं पाया, मैं सो गया था, तो एक मरतबा और चांस दो।
तो उसने कहा ठीक है ओके जाइए इस बार भी। फिर मैं आया, फिर कुछ देर के बाद थक गया मैं कहा कि कोई कहीं पर बैठ करके सुस्ता लेता हूँ और फिर चलूँगा। फिर नींद आ गई और फिर कल होकर के सूरज की रोशनी ही मुझे जगाए। मैं कहा जाने दो, अब लगता है मेरी किस्मत में नहीं। तो इस तरह से कुदरत ने हमें बचा लिया दो गंदे काम से जो हो सकता था। बकिया जो है ये बुतों के सामने दंडवत करना या बुतों का चढ़ावा खाना, ये शराब पीना, ये सब पहले से मुझे एलर्जिक था, ये फितरत ही में मेरी नहीं थी। और फिर अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला ने भी इसी नेचर के थे। तो इस लिहाज से फिर जो है हज़रत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा बुखारी शरीफ की हदीस है कि कहती हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जो वही की इब्तिदा हुई वो कैसे हुई। इसमें आप देखेंगे वज़ुहा वल्लैल इज़ा सजा मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला वलल आख़िरतु ख़ैरुल लक मिनल उला वलसौफ़ युतीका रब्बुका फ़तरज़ा अलम यजिदका यतीमन फ़आवा ववजदका ज़ाल्लन फ़हदा ववजदका आइलन फ़ाग़ना। तो ये जो है इसका पूरा कॉन्टेक्स्ट देखेंगे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, हज़रत आयशा ने फरमाया कि जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र तकरीबन 40 साल के करीब हुई तो हुब्बा इलैहिल ख़ला, तो उनको जो तन्हाई पसंद होने लगी। अब वही जो है पहले पहले शुरू में जो है ऐसे आई ख्वाब की शक्ल में आई, ख्वाब की शक्ल में कि रात में जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखते थे दिन में एग्जैक्ट वही हो जाता था। अब जैसे मैंने ख्वाब देखा कि दिन में मुझे फलां जगह से मस्जिद से कॉल आए कि यहाँ खुतबा दीजिए, अब फिर जो है सुबह में 10 बजे कॉल आ गया, तो मुझे अच्छा ख्वाब भी देखा, अब प्रैक्टिकल में हो गया तो इसका मतलब कुछ मामला ठीक। तो इस तरह से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो रात में देखते थे दिन में हो जाता, जो रात में देखते थे दिन में होने लगा। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि लगता कुछ मामला है। तो उसके बाद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गौर व फिक्र करने लगे और शहरी ज़िंदगी से उजाट रहने लगे। अब यकीनी बात है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है जो गुमराहियाँ थी, जो खराफात थे, जो बिदात थे, उसको देख देख के कूड़ रहे होंगे, क्योंकि फितरत तो बिल्कुल जो है एक अल्लाह वाहिद की थी। तो अब उनको जो है कैसे कंट्रोल किया जाए, कैसे संभाला जाए, कैसे लोगों को लाइन पे लाया जाए, कैसे एक अल्लाह की इबादत कराई जाए, ये सारी चीज़ें ये हैं। अब कोई वाज़े खतूत भी नहीं है, वाज़े इंस्ट्रक्शन भी नहीं। इसकी बेहतरीन मिसाल आप समझ लीजिए कि सईद बिन जैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बहनोई हैं और जो अशर मुबशरा में से भी हैं, उनके वालिद जो जैद थे वो भी बिल्कुल मुवहिद थे उसी ज़माने में, उनके बारे में आता है कि वो खाने काबा का पर्दा पकड़ पकड़ के रोते थे कि अल्लाह हम तुमको पूजना चाहते हैं लेकिन कैसे पूजूं मुझे पता नहीं, ये मूर्ति पूजा तो गलत है लेकिन सही क्या ये भी तो नहीं पता है। तो उसी नेचर के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फितरत पे थे, कुल्लो वलदिन युलदु अलल फितर, हर बच्चा जो है फितरत इस्लाम पे पैदा होता, लेकिन उसका वाज़े इंस्ट्रक्शन क्या है ये मुझे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम नहीं था। अब इसके लिए गौर फिक्र करने के लिए दीनी लिहाज से भी, दुनियावी लिहाज से भी, यानी जिस्मानी लिहाज से भी, रूहानी लिहाज से भी, तो अब दीनी लिहाज से तो आप समझ ही रहे हैं, दुनियावी लिहाज से भी एक एंगल था सोचने का कि वजदा का ज़ालन फहदा। तो अब ज़ाल माने तो गुमराही होती है लेकिन गुमराही तो तर्जुमा कर नहीं सकते। तो अब यह है कि तलाक के हक में आपको सरगर्दा पाया तो अल्लाह ने हिदायत का रास्ता ओपन कर। तो अब यह है कि तलाक के हक, तो दीनी लिहाज से भी, इबादत के लिहाज से भी, रूहानियत के लिहाज से भी और समाजी लिहाज से भी, क्योंकि समाज में भी तो जुल्म था, एक्सप्लाइटेशन था, भुखमरी थी, गरीबी थी, जुल्म ज्यादती थी, जिसकी वजह से आप देखेंगे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है, मैं जब सीरत बयान किया हूँ 2 हफ्ते, तो उसमें आप देखेंगे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद से जो है गरीबों को लेना देना करते थे। फिर जब हज़रत खदीजा आ गई हैं तो पैसा ज़्यादा हो गया, तो और भी जो है पूरा पूरा काफिला को खाना पीना खिलाते थे। फिर अब्दुल्ला बिन जुदान रजी अल्लाह ताला के घर में जो है वो एक कमेटी टीम भी बनाए थे कि हम अब जो है जुल्म को बर्दाश्त नहीं करेंगे, ज़ालिमों का हाथ पकड़ेंगे, मजलूमों को साथ देंगे। तो इस तरह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काम कर रहे थे लेकिन इसमें नाकामी हो रही थी। नाकामी किस एंगल से हो रही थी? हम लोग उसी चीज़ को कामयाबी समझते हैं लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस चीज़ को नाकामी समझ रहे थे। वो कैसे? उसको एग्जाम्पल देकर समझाना पड़ेगा। जैसे हम लोग यहाँ पर अगर एक टीम बनाए कि भाई भिवंडी में लोग गरीबों को खाना खिलाएंगे, भूखों को खाना खिलाएंगे, कैदियों को आज़ाद कराएंगे, तो ठीक है टीम बनी, पैसा जमा हुआ और पता चला कि 2018 में जो है 500 लोगों को खाना खिलाएं, लेकिन 2019 आया तो 1000 लोगों को खाना खिलाएं, 2020 आया तो 2000 लोगों को खाना खिलाएं। तो जब जब हम लोग जो टीम लेके बैठेंगे असेसमेंट करने के लिए तो हम लोग लगे कि हम लोग बिल्कुल जो है कामयाब जा रहे हैं कि पहले साल 500 को खिलाए थे, फिर 1000 को खिला, अब तो 2000, अब तो 5000। इसी चीज़ को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह के अब तो हम नाकाम हो रहे हैं।
क्योंकि भूखों को खाना खिला रहे हैं लेकिन भूख को खत्म नहीं कर पा रहे हैं, कैदियों को छुड़ा रहे हैं लेकिन कैद को खत्म नहीं कर पा रहे हैं, जालिमों को जुल्म के पंजे से मजलूमों को निकाल लेंगे लेकिन जुल्म को खत्म नहीं कर पा रहे हैं। जुल्म तो बढ़ता ही जा रहा है, गुलाम तो बढ़ते ही जा रहा है, भुखमरी तो बढ़ती ही जा रही है, कितना को खिलाते रहेंगे, कब तक खिलाते रहेंगे। कोई ऐसा सिस्टम आना चाहिए, कोई ऐसा नजरिया आना चाहिए, कोई ऐसा निज़ाम डेवलप करना चाहिए, कोई ऐसी जो है हुकूमत आनी चाहिए जो जुल्म को ख़त्म कर दे, जो भूख को ख़त्म कर दे, जो गुलामी को ख़त्म कर दे, जो एक्सप्लाइटेशन को ख़त्म कर दे। अब इसके लिए तो यकीनी बात है कोई वाज़ खतूत होना चाहिए, कोई ये होना चाहिए, तो ये कहाँ से मिलेंगे। तो मोहम्मद सल्लम फिर ग़ार हिरा में चले जाते थे, अपनी बीवी का महल छोड़ करके वहाँ चले जाते। हिदायत का पॉइंट वो तो है ही जो हर आदमी बच्चा बच्चा जानता है, लेकिन ये भी एंगल था क्योंकि अभी नबी तो बने नहीं थे, तो लिहाजा जो सामने एक्सप्लाइटेशन दिख रहा था गुलामों के साथ वो भी, और फिर हिदायत के पॉइंट ऑफ व्यू से ये भी। अब चले गए, गौर और फिक्र कर रहे हैं कहाँ से काम स्टार्ट करूँ, किससे बोलूँ, क्या बोलूँ, ये सारे जो है जुल्म है, ज्यादती है, भुखमरी है, नाइंसाफ़ी है, शिर्क है, बिदात है, ये सारे खुराफात है। तो फिर 3 साल तक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गौर और फिक्र करते हैं, और हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का आप देखिए कि उन्होंने जो है जिस वक्त शादी की होंगी तो उस वक्त तो कुछ और ही देख के शादी की होंगी, एक जवान लड़का है, ईमानदार है, टैलेंटेड है, तो हमारे बिजनेस को मल्टीनेशनल बिजनेस कंपनी बना देगा, कहाँ से कहाँ ले जाएगा। लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो विद इन 10 साल के बाद जो है वो कुछ और ही काम में लग गए। लेकिन हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की ज़बान पर उफ तक नहीं आया कि ये क्या है, आपको तो हम इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट के कामयाब बिजनेस मैन दे करके शादी के इंतखाब किए थे, आप तो खाली जो है सत्तू तो लेकर के ग़ार हिरा में चले जाते हैं हमको छोड़ छाड़ करके। अगर आपको जो है सोचना ही है, गौर व फिक्र करना है, तन्हाइए तो हमारे महल में किसी कोने में बैठ जाइए, किसी कमरे में ले लीजिए, लॉक करके जो अंदर गौर व फिक्र कीजिए, क्या वहाँ जाना ज़रूरी है क्या। लेकिन हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बिल्कुल राज़ी व रज़ा रब की तरह कि जो शोहर की खुशी वो मेरी खुशी, आपको घर में अच्छा नहीं लगता है, आपको सीरियस कोई सोचना है, कोई गौर फिक्र के वाला मामला है, आप कोई कमरा में नहीं जाना चाहते, तो ठीक है आप वहाँ जाना चाहते हम वहाँ आपको फैसिलिटेट करने के लिए तैयार हैं, आप 3 दिन के लिए जा रहे हैं ठीक है जाइए, लेकिन थोड़ा सत्तू वगैरह ले जाइए, पानी वगैरह ले जाइए। फिर कभी कभार जो है बोलते थे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि मैं जा रहा हूँ और 3 दिन में इंशाल्लाह वापस आ जाऊँगा, तो अब अगर गौर फिक्र में टाइम ज़्यादा लग गया तो अब यकीनी बात है हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा देखती थी कि सत्तू वगैरह पानी वगैरह तो मैं बांध के दी थी 3 ही दिन के लिए, अब 3 दिन से ज़्यादा हो गया, तो शोर मचाने और ये वावेला मचाने के बजाय जो खुद से बांधती थी सत्तू वगैरह, अब फिर लेकर के वो बूढ़ी उम्र में जो है पहाड़ पर चढ़ जाती थी जबल नूर पर जो है वो ग़ार हिरा है, और फिर ये कुर्बानी थी और ये जो है उनका कोऑपरेशन था जिसके वजह से अल्लाह ताला ने जिब्रील अलैहिस्सलाम को एक मर्तबा भेजा, और जिब्रील अलैहिस्सलाम आए हैं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहें कि ये देखिए आपकी बीवी खदीजा आ रही चढ़ रही पहाड़ से, तो जब आ जाए ना तो आप इनको कहिएगा कि अल्लाह ताला तुमको सलाम भेज रहा है, अब मेरे तरफ से भी सलाम दीजिए, क्योंकि इतनी अजीम बीवी जो है नहीं हो सकती, कि शौहर के इस लिहाज से। इसीलिए मैं कहता हूँ कि कोई भी जो है कॉलेज वगैरह में लड़कियाँ पूछते कि सबसे अच्छी बीवी की क्वालिटी क्या है, तो मैं एक ही जवाब देता हूँ, बीवी वही अच्छी है जो अपने शौहर की मिशन की साथी बने, लेकिन शौहर भी हो जो मिशन वाला हो, उसका मिशन दुनिया में ये नहीं हो कि हम आराम करें ज़िंदगी, वो कोई मिशन रखे अपने टैलेंट के लिहाज से, अपने हैसियत के लिहाज से, और फिर उस मिशन में शौहर कोऑपरेट, बीवी जो है कोऑपरेट करे। तो हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की जो आप पूरी ज़िंदगी में आप देखें यही कुर्बानी है, नबी बनने के बाद 10 साल ही जो है ज़िंदा रह पाए, लेकिन उनका कारनामा क्या है, जो उनके वफात के बाद भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नौना बीवियाँ होने के बावजूद जो उन्हीं को याद करते थे, यहाँ तक हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को रश्क हो जाता था कि क्या जो है हमेशा उन्हीं को याद करते रहते। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दलील देते थे कि जब सब लोग झुठला रहे थे तो उसने मेरी तस्दीक की और उससे अल्लाह ताला ने मुझे औलाद दी है, उसके बारे में तो कोई तुम बराबर नहीं, उसके बाद ठीक है हज़रत आयशा हमको सबसे पसंद है। तो इस लिहाज से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ार हिरा में रहने लगे गौर व फिक्र। मुहद्दिसीन कहते हैं कि ग़ार में जाते थे तो करते क्या थे, एक एक महीना जो है रमज़ान गुजारते थे वहाँ, तब करते क्या थे, तो लोग कहते हैं कि इबादत करते थे। इबादत करते थे तो भाई इबादत अभी कोई शरीयत तो थी नहीं,
मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईसाई तो थी नहीं कि ईसा अलैहि सलाम के पैटर्न पे इबादत करेंगे, और यहाँ अभी नबी बने नहीं तो अब इबादत क्या करते थे। तो फिर उन्होंने बताया कि इबादत से मुराद यह है कि गौर और फिक्र, सोच विचार। ये सोच विचार यही जितने भी नाइंसाफियाँ थी कैसे इसको करेक्ट करें और इसको कैसे करेक्ट करें, ये सोच विचार। जब 3 साल का अरसा गुजर चुका है तब अल्लाह तबारक व ताला जो है जिब्रील अलैहिस्सलाम को भेजे। जिब्रील अलैहिस्सलाम आए हैं रात में, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गौर फिक्र में लगे हुए थे, फौरन जो है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बोले हैं इकरा, पढ़िए। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मा ना बिकारी, मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ, मुझे जो है कुदरत ने चांस ही नहीं दिया, ऐसे एटमॉस्फेयर क्रिएट हो रहा है कि मैं स्कूल मदरसा से दूर ही दूर रहा। तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ज़ोर से जो है गले लगाए, दबा दिए। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि गत्तनी, यहाँ तो इतना दबाए कि मुझे जो है दम कुछ परेशानी होने लगी, फिर छोड़े, फिर बोले इकरा। तो मेरा एक ही जवाब, माना बेखारी, मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ। तो फिर उन्होंने दबाया, फिर छोड़े, फिर बोले इकरा। फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि माना बेखारी, मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ, कैसे पढ़ूँ। 3 मरतबा उन्होंने ऐसे जो दबाया भेजा, और उसके बाद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नहीं, मैं पढ़ा हूँ। तब जो उन्होंने कहा इकरा बिस्मे रब्बिकल लज़ी खलक, खलक अल इंसान मिन अलक, इकरा व रब्बुकल अकरम अल्लज़ी अल्लम बिल कलम, पढ़ो अपने रब के नाम से जिसने पैदा किया। तो अब यकीनी बात है कि 5 आयत जो है सूरह अलक की इब्तदाई, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डर गए, क्योंकि पहला तजुर्बा था बशरियत के लिहाज से, गार रात में पहाड़ी के ऊपर गार में अंधेरे में एक आदमी आ गया, फर्स्ट एक्सपेरिमेंट, कोई भी नेचुरली डर जाएगा। तो आए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर में। अब यकीनी बात है कि आजकल की बीवियाँ रहती तो कैसा कैसा कमेंट पास करती। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए हैं, अब बोले जम मिलूनी, जम मिलूनी, मुझे जो है चादर ओढ़ाओ, चादर ओढ़ाओ, खशीत वाला नफसी, मुझे जो अपने जान का ख़तरा लग रहा, पता नहीं आज कौन आ गया था, क्या पढ़ा के चला गया। तो चादर उढ़ा दी गई, फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़ी देर के बाद रिलैक्स हो गए। जब रिलैक्स हुए हैं, आँख खुली है, तो फिर भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे अपनी जान का ख़तरा लग रहा है, खशीत वाला नफसी, आज बहुत ही नया तजुर्बा हुआ। तो अब यहाँ पर आम तौर से जो कोई बीवियाँ रहती तो वो इतना ज़्यादा जो है दबा देती है, कमेंट पास कर देती है कि क्या जाने की ज़रूरत थी, और ये, और हम अच्छी नहीं लगते हैं, घर अच्छा नहीं लगता, ये वो। लेकिन हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला ने एक ज़रा सा नहीं, बल्कि ऐसे तसल्ली दी है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो है सारे डर निकल गए। इतना बेहतरीन अखलाक का जो पूरा बैकग्राउंड था पूरा सामने ला दिया। कल्ला वल्लाह ला युख्ज़ीक अल्लाह अबदा, हरगिज़ नहीं, अल्लाह ताला आपको कभी रुसवा नहीं करेगा। क्यों? इन्नक लतसिलुर रहम व तहमिलुल कल व तख्सिबुल मादूम व तुक़रिउज़ ज़ईफ़ व तुईनु अला नवायबिल हक़। आप जो है रिश्तों को जोड़ने वाले हैं, आप जो बेवाओं का बोझ उठाने वाले हैं, आप जो महरूमीन के जो मदद करने वाले हैं, आप मेहमानों के जो है ज़ियाफ़त करने वाले हैं, मुसीबत के दिनों में लोगों के काम आने वाले हैं, आप कैसे रुसवा हो जाएंगे? अल्लाह ताला इनकी किस्मत के लिए आपको ज़िंदा रखेगा, आप चले जाएंगे तो इनका क्या होगा? तो इनकी जो है बेहतरी के लिए अल्लाह ताला आपको बाकी रखेगा, आप कैसे चले जाएंगे? इतना जो है बड़ा दिल वाला इंसान को अल्लाह ताला कैसे ऐसे उठा लेगा? तो अब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है थोड़ी सी तसल्ली हुई है कि हाँ बात तो लॉजिकल है, थोड़ा सा रिलैक्स हुए हैं। तो कहें कि ठीक है, हमारा एक भाई है कज़िन वरका बिन नौफल, जो इज में तो चचा के मानंद लगते हैं लेकिन हैं कज़िन, और वो जो है मक्के ही के जो है खुराफात से तंग आकर के जो है ना ईसाइत कबूल कर लिया है, और वो इतने टैलेंटेड हैं कि वो तौरात को और इंजील को इब्रानी जबान में लिखते हैं। तो उनसे जाकर के पूछते हैं कि क्योंकि मजहबी मामला है, आप भी फरिश्ता ये सब बोल रहे हैं और ये आयात वगैरह, तो वो ज़्यादा जान पाएंगे, तो उनको बुलाते हैं। तो हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर के वरका बिन नौफल के पास, वरका बिन नौफल के पास ले गई हैं। तो बोली हैं कि अपने भतीजे सुनिए क्या सुना रहे हैं। बोले बेटा सुनाओ क्या देखे। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरा माजरा जो है गार हिरा का सुना। तो वरका बिन नौफल ने कहा हाज़र नामूस लज़ी नज़ला नज़ला अला मूसा, यही ये वही नामूस है जो मूसा अलैहि सलाम पे भी नाजिल होता था, यानी ये जिब्रील अलैहि सलाम है, इनका काम ही ड्यूटी है पैगंबराना का कलाम पहुँचाना अपने अम्बिया किराम को, ये तो वही कलाम है, ये वही नामूस है जो मूसा अलैहि सलाम पे भी नाजिल हुआ, ईसा अलैहि सलाम पे भी नाजिल हुआ।
तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़ा चौंक गए कि अच्छा पैगंबराना सिलसिला में आखिरी में कड़ी, लेकिन उन्होंने ऐसा एक जुमला बाद में बोल दिए कि रिस्पॉन्सिबिलिटी के इतना बार आ गया कि समझ ही भी नहीं आया। कहा बेटे काश मैं जिंदा होता, काश मैं जवान होता तो तुम्हारी भरपूर मदद कर देता, काश को उस वक्त मैं जिंदा होता जब आपकी कौम आपको निकाल देगी। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चौंक गए, ये मक्के वाले मुझे निकाल देंगे, अब मुखरज हूँ, क्या ये लोग मुझे निकाल देंगे? तो उन्होंने कहा हिस्टोरिकल फैक्ट है कि भतीजे जो आदमी भी इस तरह की दावत लेकर के आया है जो तुमको दी गई है तो उससे लाजमन दुश्मनी की गई है। कभी भी हटो बच्चों के नारे नहीं लगे, कभी भी जो है पैगंबर के गले में हार नहीं डाला गया, लोग पत्थर ही मारे। तो तुम भी उसी आखिरी सिलसिले तो जहब के आखिरी कड़े हो तो आपको भी वही मामला फेस करना पड़ेगा। तो पूरे जो है सारे जो फ्यूचर के भी प्लानिंग बता दी, तो बोले ठीक है आप जो जो काम है ठीक है हम तैयार हैं उसके लिए। तो इस तरह से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यकीन हो गया कि अल्लाह तब ये जो है बदरू वगैरह कुछ नहीं है, ये अल्लाह ताला ने मुझे नबी बनाया है। और एक प्रूफ भी हो गया वरका बिन नौफल से, और इत्मीनान से जो है रहने लगे। अब यकीनी बात है कि इसको तो शेयर करना है पर्सन टू पर्सन, जो सबसे क्लोजेस्ट होगा जिस पे सबसे ज़्यादा जो है एतबार होगा उसी को शेयर करेंगे। तो बीवी से तो पहले शेयर हो गया, बीवी ने तो पहले कह दिया था कि मुझे तो आपके तेवर ही दिख रहे थे कि अल्लाह ताला कोई बड़ा काम लेगा आपसे, लिहाजा वो तो फ़ौरन तस्दीक कर दी कि आपको ये कुछ नहीं है, आपको बड़ा काम के लिए अल्लाह ने इंतखाब किया, तो फ़ौरन जो है तस्दीक कर दी। फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, वो तो बिल्कुल बाय नेचर छोटे बच्चे थे 11 साल के थे, उन्होंने फ़ौरन कहा हम आपके साथ। ज़ैद बिन हारसा थोड़े से जवान हो गए थे, उन्होंने भी कहा कि नहीं मैं भी आपको गवाही देता हूँ कि आपको अल्लाह ने रसूल बनाया है और आप इस लायक थे कि आपसे कोई काम लिया जाए। फिर ये तो सब फैमिली मेम्बर थे, लेकिन बाहर के लोगों में जो है सबसे ज़्यादा कॉन्फिडेंस मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत अबू बकर सिद्दीक में था, क्योंकि ये दोस्त भी थे और नेचर के लिहाज से भी बिल्कुल मिलते जुलते थे। तो उनसे शेयर किया, तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक हदीस में बयान भी करते हैं कि जिसके सामने भी मैंने हक की दावत पेश की चाहे कोई भी हो, वो लाजमन कुछ ना कुछ देर तक सोचा, गौर फिक्र किया, फिर उसके बाद रिस्पॉन्स दिया सिवाय अबू बकर के। जैसे ही मैंने पेश की वैसे उन्होंने कबूल किया। ऐसा लग रहा था कि देखना तकरीर की लज्जत, जो उसने कहा मैंने ये समझा कि यही मेरे दिल में था, जैसे आग और पेट्रोल की तरफ भाग जाती, तो वैसे मामला होगा। तो उन्होंने ये कर लिया, लेकिन जैसे जैसे बात तो फैलने शुरू हो गई तो अब दूसरे लोग जो है दूसरे एंगल से कमेंट पास करने लगे कि नहीं नहीं ये नबी क्या चीज़ है, नबूवत वगैरह हमारे यहाँ तक कभी आई ही नहीं, ये तो गार में चले जाते थे, हो सकता कोई जिन वगैरह आ गया हो उसी को ये ना फरिश्ता समझ लिए हूँ। ये सारे चीज़ें कमेंट, हसद वाले हसद तरह से, अपने वाले अपने तरह से। तो अल्लाह तबारक ने सूरह मुज़म्मिल की इब्तिदाई 7-10 आयतें नाजिल की और उसमें कहा गया कि थोड़े से जो है आप अपने आप को मजबूत कर लीजिए, स्ट्रॉन्ग कर लीजिए। उसमें क्या है कि आप तहज्जुद के लिए रात में उठा कीजिए और एक तिहाई रात, आधी रात या दो तिहाई रात, या अय्युहल मुज़म्मिल कुम قم الليل الا قليلا نصفه او انقص منه قليلا اعوذ عليه ورتل القران ترتيلا। अब जी ये कुरान नाजिल होना शुरू होगा और जो शुरू 5 आयत है इसी को रिपीट कीजिए, हैमर इट डाउन इन योर पर्सनालिटी। कुरान पूरा अंदर आपके अंदर जज्ब होना चाहिए। ورتل القران تر क्यों इन्ना سنلقي عليك قولا ثقيلا, एक बहुत भारी बोझ उतारने वाला, रिस्पांसिबिलिटी, बहुत बिग रिस्पांसिबिलिटी आपको देने वाला। तो इसके लिए आदमी तो स्ट्रांग होगा अंदर से, तब ना बाहर से फिट हो तो उससे कि अंदर से स्ट्रांग होना चाहिए। अंदर से स्ट्रांग कौन करेगा? कुरान करेगा। लिहाजा आप आधी रात, तिहाई रात या एक तिहाई रात कम से कम उठ करके और कुरान को जज्ब कीजिए, क्योंकि अभी तो स्लो स्लो प्रोसेस चलेगा लेकिन बाद में बिल्कुल जो है बारिश के माने जो कुरान की आयतें आएंगी। तो इस तरह से सूरह मुज़म्मिल की आयत आई, तब जो ही आयतें नाजिल होती उसी को रिपीट कर रहे, आधी आधी रात तिहाई तरह इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़, खलक़ल इंसान मिन अलक़, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी, इस तरह। फिर लोगों के कमेंट्स आने शुरू हो गए, पॉजिटिव भी निगेटिव भी, तो ज़्यादातर शुरू में तो निगेटिव ही निगेटिव वाले थे। तो उनको अल्लाह ताला ने एक वही नाजिल किया, उसको सबको रिजेक्ट कर दिया, मोहम्मद सल्लम का तसल्ली दे दी। वो कौन सी थी? सूरह कलम की या सूरह नून की इब्तदाए 5-7 आया, नून वल कलम मायास्तरून मान तब नेमत रब्बके में मजनून वइन्नलकल अजरन गैर ममनून वइन्नकल आला खुलुकिन अज़ीम।
قسم ہے نون کی والقلم اور قسم ہے قلم کی، اور جو کچھ بھی قلم لکھتی ہے پوری دنیا میں پورے جو ہے ایجوکیشن سسٹم اس بات پہ گواہ ہے کہ آپ مجنون نہیں ہیں، اور آپ کے لیے تو نہ ختم ہونے والا اجر ہے کیونکہ آپ تو اخلاق کے عظیم بلندیوں پہ ہیں۔ کوئی مجنون اس طرح لوجیکل بات کرتا ہے؟ کسی پاگل کو دیکھو کہ اس طرح سے جو سویلائز انداز میں کام کرتا ہے، کیسے کوئی کہہ سکتا ہے کہ یہ پاگل ہے؟ کسی پاگل کے کہنے سے پاگل ہو سکتا ہے؟ وہ خود پاگل ہوگا، آپ ٹینشن مت لیجیے۔ تو اس لحاظ سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ تعالیٰ نے اخلاق کا حوالہ دیا کہ 40 سال کا آپ کا یہ اخلاق ہے، تو یہ کوئی پاگل کہہ دیتا نا با اخلاق آدمی کو کیسے، کوئی پڑھے لکھے کوئی جاہل کہتے جاہل ہو جائیں گے۔ تو اس لحاظ سے جو ہے سورج کو کہو کہ اتنا بھی انکار کر لے تو وہ اپنی بے وقوفی کی دلیل دے، تو اس لحاظ سے کانسلیشن ہو گیا۔ اب جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو کہا گیا تھا انا سنلقی علیک قولا ثقیلا، کہ ہم ایک بہت بھاری بوجھ اتارنے والے ہیں آپ پر، رسپانسبلٹی، بگ رسپانسبلٹی، پوری دنیا کی ہدایت کی ذمہ داری، اور وہ بھی خالی پہنچانا نہیں، قائم کرنا، جسٹس قائم کرنا، کیونکہ سب رسول کو بھیجا گیا اسی کے لیے، لیکن نہیں کر پائے تو آپ کر کے دکھائیے۔ لیکن لقد ارسلنا رسولنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط، عدل و قسط پہ، کیونکہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الاخرہ حسنا، دونوں کو ٹھیک کر کے جانا آپ، اتنی بڑی رسپانسبلٹی۔ تو وہ آیت نازل ہوئی سورہ مدثر کی، 7 آیات ابتدائی، کہ آپ ریڈی ہو گئے، ایڈ فورس میسر ہو گیا، جو کمنٹس وغیرہ تھے وہ بھی آپ سن لیے، یہ سارے چیز آپ دیکھ لیے، آزما لیے کہ کیا کیا ہے۔ یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر، اے چادر اوڑھ کے لپیٹ کے غور و فکر کرنے والے اب کھڑے ہو جائیں گے، غور و فکر کا ٹائم ختم ہوا، 40 سال ہو گیا، میچیور ہو گیا، قم اب کھڑے ہو جائیے، کرنا کیا ہے، ایک دنیا کے لحاظ سے ایک آخرت کے لحاظ سے، فانذر لوگوں کو خبردار کیجئے کہ یہ زندگی اصل زندگی نہیں، اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے، تم مر کر کے فنا نہیں ہو جاؤ گے، مر کر کے لے کے گرانڈ اکاؤنٹیبلٹی کے لیے کھڑے ہو جاؤ گے۔ اور رب کا فکبر، اور اپنے رب کو بڑا کیجئے۔ اب یہ اتنی بڑی رسپانس ہے، ایک تو لوگوں کو آخرت کے لحاظ سے خبردار بھی کرنا ہے کہ مرنے کے بعد جو ہے تمہارا حساب لیا جائے گا، ایسے فنا نہیں ہو جائے گا، مٹی مل کے مٹی نہیں ہوگے، تم کو دوبارہ جو ہے ریزرکشن ہو جائے گا۔ اور رب کا فکبر، اس سے بڑی رسپانسبلٹی، اپنے رب کو بڑا کیجئے، رب کو بڑا، رب تو خود بڑا ہے، وہ تو سب کو بڑائی دیتا ہے، اس کو کون بڑا کرے گا، بڑا ہے لیکن بڑائی مانی نہیں جا رہی ہے، لوگ منمانی چلا رہے ہیں، لہذا اس کی مرضی کو دنیا میں نافذ کر کے بتائیے۔ یہ اتنی بڑی رسپانسبلٹی، اکیلا بندہ کیا کر پا رہا، یہ پوری امت نہیں کر پا رہی ہے، ایک کنٹری میں نہیں کر پا رہی ہے، چاہے جائے کہ ایک اکیلا آدمی پوری دنیا میں یہ کام کرے، اب اندازہ لگائیے۔ وربک فکبر، ایک دنیا کے لحاظ سے، ایک آخرت کے لحاظ سے۔ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو ہل گئے، لیکن اللہ ہی کی مدد سے یہ کام آگے بڑھنا تھا، تو تہجد میں اللہ تعالیٰ سے دعا بھی مانگتے تھے، سارے کام کرتے تھے۔ کچھ دنوں کے بعد جو ہے پھر جیسے ریلیکس معاملہ ہوا، تو اللہ تعالیٰ نے کہا نبی بنا ہے تب تو مشن آغاز ہوگا، اب مشن کو گائیڈ کیسے کریں گے وہ بھی ہم ہی کے بتائیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے چینل کھولا کہ کہاں سے کام شروع کرنا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ نیچرل پروسیس ہونا چاہیے، چیریٹی بگینس ایٹ ہوم، اچھا کام ہے تو گھر سے شروعات ہو۔ تو وانذر عشیرتک الاقربین، سورۃ الشعراء جو ہے 19ویں پارے میں، اس کی ایک آیت اللہ نے نازل کر دیا، اس میں موسیٰ علیہ السلام کے سارے انبیاء کرام کے قصے ہیں، تو پورا اللہ تعالیٰ نے بیک گراؤنڈ بتا دیا کہ یہ آپ کو آخری مطلب نئے نویلے رسول نہیں ہیں، بہت سارے رسول آئے ہیں، بہت سارے رسول کو یہ کام دیا ہے، میں تو فرعون کے پاس موسیٰ علیہ السلام کو بھیج دیا تھا، نمرود کے پاس جو ہے ابراہیم علیہ السلام کو بھیج دیا تھا، تو یہ تو ابو جہل وغیرہ تو ٹھیک ہے۔ تو وانذر عشیرتک الاقربین، اپنے قریبی رشتہ داروں کو ڈرائیں۔ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ میسج مل گیا اللہ تعالیٰ سے، اب کریں کیا؟ تو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بولے کہ ایسا کرتے ہیں کہ ایسے بلائیں گے تو پھر تو بات ہوا میں اٹھ جائے گی، تو تھوڑا سا دعوت وعوت کر دیتے ہیں، کچھ لوگ کھا لیں گے تو پھر بات تو سنیں گے نا، اور پھر جو ہے وہ ریلیشن بھی تھوڑا اسٹرانگ ہو جائے گا، تو دعوت کا انتظام کرو۔ ایک علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے گئے اور کھانا پینا جو بھی انتظام ہوا کیے، پھر سب جو ہے بنو ہاشم اور بنو مطلب دونوں خاندان کو بلائے، کھانا ونا کھلائے، اور کھانا ونا کھانے کے بعد جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے، یہ تھوڑی میری بات سن لیجیے، لیکن ابو لہب کو تو کان میں پڑ چکا تھا کہ یہ معاملہ گڑبڑ ہے ان کا، وہ پورا بھانپ لیا کہ یہ پورا دعوت جو ہے یہ الگ میسج کے لیے، اس نے فوراً ہوڈنگ کر دی، نہیں نہیں یہ سب نہیں، تم
तुम खानदान को बर्बाद कर दोगे, लड़वा दोगे, मरवा दोगे, ये करोगे वो करोगे, ये सब कोई बात ही नहीं सुना, सब हाथ धोकर पहुँचा की बात नहीं करेगी। मोहम्मद सल्लम जो सोचे थे वो नहीं हो पाया, लेकिन यह तहज्जुद में तो वंजिर अशीरत के अकरबीन तो आ ही रहे थे, क्योंकि कुछ ही आयत थे वो तो पढ़ ही रहे थे। तो 5-10 दिन के बाद मोहम्मद सल्लम फिर बोले कि फिर एक नेक्स्ट टाइम जो ट्राई करते हैं, एक मरतबा फेल हो गए तो क्या दोबारा करते हैं। फिर अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बोले कि फिर जो है आप थोड़ा सा इंतज़ाम कीजिए। तो वो इंतज़ाम किए, फिर खाना वाना खा लिए। तो इस बार जब फिर मोहम्मद सल्लम खड़े हुए तो अबू लहब को भी लगा होगा भाई दो दो मरतबा खा लिए हैं तो थोड़ी बात तो सुन लो, इतना तो क्या बोलते नहीं मानेंगे, कोई ज़रूरी के मान ही लेंगे। तो फिर मोहम्मद सल्लम, अब यकीनी बात है कि लोग तो नांगों चढ़ाए हुए पहले ही से थे कि बहुत लंबी तकरीर तो नहीं देंगे, शॉर्ट में कुछ बोलना है तो बोलिए। मोहम्मद सल्लम ने शॉर्ट को बीबी को बोल दिया, स्वीट भी बोल दिए, इतने प्यारा जो है मतलब खुतबा दिए कि आप भी झूम जाएंगे। बोले कि इन्नर राय द लायक जब अहलो, जो काफिले का जो हो गाइड करने वाला होता है सेहरा वगैरह में ताकि भटक ना जाए उसको रायद बोलते हैं। तो बेशक जो है रायद जो होता है काफिले को गाइड करने वाला, वो अपने जो है काफिले से कभी भी जो है झूठ नहीं बोलता है। अवल्लाह लजी ला इलाहा इल्लहु, कसम उस अल्लाह के जिसके कब्जे में मेरी जान है, कि लव कज़ब तो नास जमीन मा कज़ब तो कुम वलव गरर तो नास जमीन मा गरर तो कुम, अगर मैं बफर्ज़ महाल सपोज दैट अगर मैं पूरी दुनिया को भी झूठ बोल दूं तो आप लोग से तो नहीं झूठ बोलूंगा, और अगर मैं पूरी दुनिया को भी धोखा दे दूं तो आपको नहीं धोखा दूंगा क्योंकि आप हमारे खानदानी लोग हैं। तो वल्लाहि लज़ी ला इलाहा इल्ला हु, कसम है उस अल्लाह के जिसके अलावा कोई इलाह नहीं, इन्नी ला रसूलुल्लाह अलैकुम खासतन व इला नास काफतन, मैं आप लोगों की तरफ खसूसी तौर से रसूल हूं और बकिया दुनिया के लिए उमूमी तौर से रसूल बना के भेजा। आप ये माने या ना मानिए, अवल्लाहि लतमूतुन्ना कमा तनामून सुम्मा लतुबसुन्ना कमा तस्तयकुज़ून सुम्मा लतुहासबुन्ना इमा तअमलून सुम्मा लतुज़वुन्ना बिलहसान एहसान व बिस्सू सुआ व इन्नहा लजन्नतुन अबदा व लनारुन अबदा। मोस्ट ब्यूटीफुल सरमन ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि कसम खुदा के तुम लोग मरोगे जिस तरह तुम लोग सोते हो, दोबारा उठाए जाओगे जैसे तुम लोग सो के उठते हो, तुम्हारे एक एक अमाल का हिसाब लिया जाएगा जो कुछ भी तुम लोग करते हो, फिर उसके बाद अच्छे का अच्छा बदला है बुरे का बुरा है, और ये जन्नत की शक्ल में ये जहन्नम की शक्ल में, ये भी हमेशा हमेशा ये भी हमेशा हमेशा। अब जाइए आप लोग डिसीजन लीजिए। तो इस तरह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खानदान वाले को करी जो वंजिर अशीरत अल अकरबीन था तो उसके लिए जो है दोनों जो तकरीर भी बहुत अच्छी किए, खाना भी बहुत अच्छा खिला। तो उसमें जो है अबू तालिब वगैरह तो पिघल गए थे, लेकिन अबू लहब तो हसद का तो कोई इलाज ही नहीं है, तो लिहाजा वो तो जो है नांग भों चढ़ा के गया, लेकिन अबू तालिब वगैरह इम्प्रेस हो गए। इम्प्रेस इतना हुए कि एक मरतबा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और अली को जो है देखे कि घाटी में नमाज पढ़ना, कि देखिए क्या करी, सजदा उजदा कर रहे, सजदा तो है नहीं पहले उनके यहाँ। तो अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आए तो उनसे सवाल जवाब किए, तो बोले कि हाँ हम लोग नमाज पढ़ रहे थे। अच्छा ये नमाज क्या है? तो अल्लाह ताला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी बनाया है तो उसमें फ़र्ज़ किया। अच्छा ये नबी क्या है? तो नबी बना करके अल्लाह ताला ने इस्लाम की खिदमत के लिए, अच्छा ये इस्लाम क्या? इस तरह के बहुत छोटे बच्चे थे, सवाल करते गए। तो फिर वो कहे कि बेटा तुम जो है कायम रहना और अपने भाई का साथ देना, लेकिन जहाँ तक मेरा मामला है तो मैं तो अपने वालिद का दीन नहीं छोड़ूंगा, लेकिन मेरा भतीजे में भी अखलाकी दम है तो उनका साथ सब लोग दें, मैं भी साथ दूंगा उनका, लेकिन जहाँ तक पर्सनली दीन कबूल करने का मामला है तो मैं अपने वालिद के दीन को ही लेके चलूँगा। तो इस तरह से जो ख़ानदान वाले में जो है अक्सर लोग मुतासिर थे, लेकिन कबूल कोई कोई किए। उसके बाद जो है एक सूरह हिजर की आयत नाज़िल हो गई। ये ख़ानदान वाले तो हो गए, लेकिन असल तो काम बहुत फास्ट होना है। तो अल्लाह ताला ने सूरह हिजर में एक आयत नाज़िल की, फस्दा बिमा तुमर वारिज़न लिलमुश्रिकीन, कि अब जो हुक्म हुआ है ना उसको बबांग दहल ऐलान कर दीजिए, ओपनली आप दावत का काम। तो ये जो 3 साल का पीरियड है इसको लोग कहते हैं कि छुप छुप करके दावत, ये छुप छुप करके दावत नहीं थी, ये पर्सन टू पर्सन दावत थी। हक की दावत कभी छुप के नहीं होती है। हाँ उसका लॉजिकल जो है फेस यही रहता है कि वो पर्सन टू पर्सन, पहले दिन में जो है स्पीकर से तो ऐलान नहीं करेगा, यकीनी बात है जिस पर एतबाद रहेगा उससे जो पर्सन टू पर्सन पीपी कॉल होता है उसमें 3 साल लग गए।
तो ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एलानिया ही कर रहे थे, लेकिन यकीनी बात है बाय नेचर कर रहे थे कि जिस पर हम पे ज़्यादा एतमाद है, जो हमारे कॉन्फिडेंस का है, उनको पहले बताएंगे, बाद में दूसरे को बताएंगे। अब यह है 3 साल के बाद अल्लाह ताला ने कहा कि एक छोटी सी टीम तो तैयार हो गई है, क्योंकि इस 3 साल में मामला यह था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने खानदान को ज़्यादा स्ट्रांग कर रहे थे कि पूरा जो है बनु हाशिम हमको सपोर्ट में आ जाए, ईमान ले आए, तब तो फिर हम, क्योंकि उसकी अफजलियत है और फजीलत है, तब तो हम बहुत तेज़ी से आगे लॉन्च कर सकते हैं, कोई हमको हिला नहीं सकता। लेकिन उसमें बहुत चने की हड्डी जो है वो पूरी फैमिली जो अबू लहब की बन गई थी, उसकी बीवी भी। लेकिन अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु साइड बाय साइड इतना बेहतरीन काम कर दिए थे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए आगे थोड़ा काम आसान हो गया, क्योंकि सारे लोग अटैक जो है इधर कर रहे थे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, पागल हैं, दीवाना है, शारी है, ये है, वो है, फला है। इधर अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर्सन टू पर्सन जितने भी शरीफ नफ्स लोग थे एक करके करके कन्विंस करते चले गए। तो पता चला कि अशरे मुबशरा में से 5-6 लोग हैं जो उनकी दावत ईमान ले आए, जितने साबिकून अव्वलून अशरे मुबशरा में से, उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ज़ुबैर बिन अव्वाम रज़ी अल्लाह ताला, अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, तलहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, अबू उबैदा बिन जर्रा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ये जितने भी अशरे मुबशरा में सब इधर आए। अब किन की दावत से आए? हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला, ये अपना काम कर रहे थे। अबू जहल जब रास्ते मिलता था, अबू बकर हाउ आर यू, क्या हाल है, ठीक है, अरे दारुल नज़वा में आते नहीं कैपास्टिंग के लिए, मीटिंग वगैरह के लिए, नहीं हमको सीरियस काम। कह रहा कि अब अबू बकर भी नहीं आ रहा, फिर उस्मान भी अब आना बंद कर दिया है, अब्दुर्रहमान बिन औफ भी आना बंद कर दिया, क्या कोई मैटर लग रहा है क्या? तो परेशान रहता था, अपने लोगों से पूछता रहता कोई मैटर क्या, पहले तो हम लोग एक साथ मैच देखते थे, सपोज अब नहीं आ रहा तो आपको परेशानी होगी कि नहीं होगी? तो इनकी एक पार्लियामेंट थी, सारे सरदार जो चौधरा हट के लिए बैठते थे वहाँ पर कपास्टिंग होती थी, लेकिन ये लोग अब कटना शुरू हो गए तो इनको परेशानी हुई। अब अल्लाह ताला ने कहा कि आप बबांगे तहल ऐलान कीजिए, तो आप कैसे करें, कोई वहाँ पे तो सोशल मीडिया नहीं, मेन मीडिया भी नहीं, ना इलेक्ट्रॉनिक, ना प्रिंट, कोई नहीं, अब सारे लोगों को एक साथ कैसे एड्रेस करें? तो उस ज़माने में एक जो है तरीका था सारे पब्लिक को जमा करने के, बात करने का, वो क्या था कि अरब में लूट मार जो होते थे, और लूट मार में जो है सुबह सवेरे जो अर्ली आवर ऑफ द मॉर्निंग जो है 3-4 बजे रात में, जब लोग सारे लोग गहरी नींद में रहते हैं, तो उस वक्त जो है लुटेरे लोग जो है हमला करते थे घोड़े से, ये उनकी आदत थी। अब अगर किसी को रात में पता चल गया कि फलां कबीला हमारे कबीले पे जो है सुबह तड़के जो है अटैक करने के लिए तैयारी पूरी योजना बना लिया है, तो अब अगर उसको रात में पता चला तो कैसे बताएगा सारे लोगों? तो उसके लिए वहाँ एक तरीका था कि जिसको भी ये इन्फॉर्मेशन मिल जाए तो एज सुन एज पॉसिबल वो क्या करे, पहाड़ पे चढ़ जाए, सफा पे, अब वहाँ पे जा करके जो है कपड़ा फाड़ करके बिल्कुल बरहना हो जाए, ताकि पता चले कि बहुत सीरियस मैटर है। अब फिर वहाँ से वो चिल्लाता था या सबाहा वा सबाहा, हाय सुबह की आफत जो आने वाली है, तो फिर जिसके तक आवाज़ पहुँचे वो पहुँच जाए, या जो देखे कि कम से कम नज़र तो ज़्यादा पहुँचेगी कि नंगा है, इसका मतलब जो है बहुत सीरियस मैटर है, तो दौड़ा आओ, क्या मामला है। तो ये उनका आम तौर से रिवाज था। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोचा कि यही फॉर्मूला हम अपनाते हैं। एक दिन जो है पहुंच गए एकदम शाम, और वहां से जो है आवाज लगाए नहीं अपनाए, जो कपड़ा उतारने वाला मामला था मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कपड़ा नहीं उतारे, बकिया सारा प्रोसेस उसी को फॉलो की जो रिवाज था। वाह सबाहा हाय सुबह की आफत, तो सारे लोग जो है दौड़े अपना अपना कबीला लेकर के, अबू जहल है, वलीद बिन मुगीरा है, अबू सुफियान है, ये सारे लोग आ रहे हैं, क्या मैटर है? तो रिवाज था कि भाई इस तरह का कॉल आना है तो जाना है, तो आप फिर मोहम्मद से आवाज़ दे रहे हैं तो और जाना है। अब इसमें आप देखेंगे कि मोरल लेसन कितना ज़बरदस्त है कि दावत के लिए हर वो मीन्स अपना सकते हैं जो गलत ना हो, ना जायज़ ना। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिवाज को भी अपनाने, जो उसमें गलत है उसका कट कर दीजिए, नाक पे मक्खी बैठ जाता नाक को मत काटिए, उसको साफ कर दीजिए। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसमें जो गलत एलिमेंट था बरहना होने वाला उसको ख़त्म कर दिया, बाकी सारा उसको यूटिलाइज किए। फिर जब सारे लोग आए हैं तब बोले कि क्या बात है बताइए, तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले जो उनको आजमाया है कि हम पे फैत कितना है और हमको ये लोग लाइक कितना करते हैं और हम पे एतबार कितना है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जो है आजमाया है, लोगों सब नीचे थे, मोहम्मद से ऊपर थे पहाड़ के ऊपर, आइए सब नीचे थे, लोगों मैं अगर एक बात कहूँ तो तुम मेरी बात मानोगे?
कहाँ मानेंगे, क्या बात है बताइए। अच्छा मैं अगर ये बोलूँ कि मेरे इस जानिब एक बहुत बड़ा लश्कर है यहाँ पे जो मक्के पे टूट पड़ना चाहता है, तो डू यू बिलीव मी, क्या तुम लोग यकीन करोगे? यानी कोई आसार नहीं दिख रहे। जब कोई फौज आती है तो रेगिस्तान है तो धूल मिट्टी ये वो शोर शराबा कुछ नहीं है, एकदम साइलेंट है, फिर भी मैं कह रहा हूँ कि यहाँ पे पीछे लश्कर है बहुत बड़ा जो एकदम टूट पड़ने के लिए तैयार है, तो क्या तुम लोग एग्री करोगे इस बात से? सारे लोग एक साथ जबान देकर के बोले माँ जर्रबना अले का कसीब, हमने तो आप पे कभी झूठ का तजुर्बा हुआ ही नहीं, क्यों नहीं मानेंगे आपको? तब बोले कि आप ये सर्टिफिकेट मिल गया तुम्हारे तरफ से सच्चाई का, तो मैं तुमको एक ऐसे दिन से खबरदार करता हूँ जिस दिन तुम लोगों को फेस करना है, अब वो है आखिरत का दिन, यानी तुम मर के फिना नहीं होगे, मर करके दोबारा आमाल के हिसाब के लिए खड़े किए जाओगे। मामला ये है क्या? तो किसी के बोलने की तो इतनी हिम्मत नहीं थी, लेकिन अबू लहब जो है चीख पड़ा तब्बन लका या मोहम्मद अलहाजा जमयतना सत्यानाश हो तुम्हारा नाम, इसीलिए हमको जमा किए थे, क्योंकि उनको तो दो तीन मरतबा हो चुका था उसको। अब अल्लाह ताला को बहुत गुस्सा आया कि क्योंकि पूरे जो असरा ही खत्म कर दिया उसने, जो पूरा मोहम्मद से समा बांधे थे, पूरा सिस्टम नहीं लिए थे सारा, वो तो अब हर आदमी अपने अंदर झांक रहा था, सोच रहा था कि भाई बोलने वाला कौन है, लेकिन पता लगा कि उसने जो ऐसा जुमला बोला कि सारे के जो पानी फेर के रख दिया। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत दुख हुआ, तो अल्लाह तबारक व तआला ने इस दुख का ऐसा इजहार किया कि ऐसा जुमला पूरी पूरी सूरह नाजिल कर दी उसके कंडम में, तब्बन लगा या मोहम्मद बोलते हो तुम, तब्बत यदा अबी लहबी व तब मा अग्नानहु मालहु व मा कसब सयसला नारन जात लहब व मरातु हम्मालतल हतब फी जीद हबलु मिन मसद। अबू लहब के दोनों हाथ टूट गए, उसका इख्तदार सत्यानाश वो भी बर्बाद हुआ, मा अग्नान माल व मा कसब उसके माल भी कुछ काम नहीं आया, उसकी कमाई भी कुछ काम नहीं आया। सयसला नारन जात लहब उमरत और अन करीब वो जो है भड़कती हुई आग में दाखिल होगा, और उसकी बीवी भी जो ईंधन ढोने वाली है, और उसके गर्दन में खजूर की बटी रस्सी होगी। अब इसमें आप समझिए कि आज तब्बत यदा तो पढ़ते होंगे आप, ऐसे गुजर जाते होंगे, इसमें कितनी बड़ी पेशन गोई थी कि अबू लहब के दोनों हाथ टूट गए, वो बर्बाद हुआ, वो जहन्नम में गया, वो भी गया, उसकी बीवी भी गई, और शुरू दिन से वो मुखालफत कर रहा है, और वो जो है जंग बदर के बाद मरा है या उसके आसपास मरा है, यानी इस सूरह के नाजिल होने के 10 साल तक वो जिंदा रहा और शदीद मुखालफत करता रहा, और कोई चांस नहीं जाने देता था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को डिग्रेड करे, लेकिन डिग्रेड करने का बेहतरीन उसके पास मौका था, लेकिन उसके तरफ उसका ध्यान नहीं जा रहा था। क्या मौका था? अगर किसी रोज जो है मजमे में खाने काबा में बैठा करके मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बोल देते कि इधर आइए बैठिए, मैं आप पर ईमान लाता हूँ, अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, अब बताइए मैं कहाँ जाऊँगा, तो क्या बोलना पड़ता? जन्नत में जाएंगे, जो कलमा पढ़ेगा वो जन्नत में, वो कहता कि आप सूरह क्या नाजिल हुई है। लेकिन लोगों के दिल किसके कब्जे में है? अल्लाह ताला के हाथ, तो माइंड भी अल्लाह के कब्जे में, इस तरफ उसका माइंड ही नहीं गया, नहीं तो लाजवाब कर देता उस सारी पब्लिक को बैठा था कि मैं ऑनेस्टली जो है पढ़ता हूं, लेकिन ये सूर्य को हटाइए आप, लेकिन वो नहीं कर पाया ऐसा। लेकिन जब ये सूर्य नाजिल हुई है तो उसकी बीवी भड़क उठी एकदम, हमारे खिलाफ जो है आयत नाजिल हुई है, तब्बत या सूर्य लहब, वो जो है आग बगोला हो गई और हाथ में पत्थर लिए, कहां है मोहम्मद? अब वो तो भतीजा थे, वो तो कुछ भी कर सकते, मां के दर्जे में थे, मोहम्मद से अदब करते थे, पत्थर लेके तलाश रही, कहाँ है कहाँ है, मेरे खिलाफ जो हिजर जो है नाजिल करता है, हमारे खिलाफ जो है कुरान पढ़ता है, कहाँ है? पता चला किसी ने बताया कि खाने काबा में जो है हरम में बैठे हुए हैं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू बकर सिद्दीक बैठे हुए थे और हाथ में पत्थर लिए हुए, अब बदतमीज़ टाइप की औरत, अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु कहे कि या रसूलल्लाह ये तो आप ही के लिए लग रही आ रही है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आने से टेंशन नहीं, कोई मसला नहीं। वो आए हैं तो कहे कि अबू बकर कहाँ मोहम्मद तुम्हारे साथ ही, क्या क्या मतलब, तो सुनी हो कि मेरे खिलाफ जो कुरान मैंने कुछ जो है इंसल्ट किया है, तो मैं भी शायरा हूँ, मैं भी उसको इंसल्ट करती हूँ, क्या क्या करते हैं आप? तो मुजम्ममन असैना व अमरहू अबैना व दीनहू कलैना, लो
वो मोहम्मद को मुजम्मम बोलते थे, अबू जहल भी, और ये मोहम्मद माने सबसे जिसकी सबसे ज़्यादा तारीफ की जाए, और मुजम्मम माने जिसकी सबसे ज़्यादा मुजम्मम की जाए। तो मुजम्ममन असैना, मुजम्मम की मैंने नाफरमानी की, वामरहु अबैना उसके बाद के मैं नहीं मानी, अब दीन व कलेना उसके दीन का इंसल्ट की, अब वो चली गई। अबू बकर सिद्दीक रज़ा मोहम्मद से बोले कि या रसूलल्लाह, ये आपको देख नहीं पाए, तो आप सामने बैठे। रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ने इसकी आँख पकड़ ली थी रोशनी के, वो मुझे देख नहीं पाए। तो इस तरह से जो है मामला डेवलप हुआ। लेकिन दुख की बात यही थी कि ख़ानदान ही का आदमी जो है इस तरह पीछे पड़ गया, इतना पीछे पड़ा कि मोहम्मद पहले ज़माने में तो घर वगैरह तो छत वगैरह कम ही होते थे, बस 5 फुट वगैरह की दीवार रहती थी। अब चूल्हा जल रहा है, खाना पक रहा है, तो उधर से ओझड़ी फेंक दिए, कुछ फेंक दिए। और ये औरत तो ख़ानदानी हाशिम ख़ानदान की बहू होने के बावजूद जो है ये जंगल में खुद से रात में जाती थी छुप करके, लकड़ियाँ कांटे वाले काट के लाती थी और फिर मोहम्मद से गेट पे बिछा देती थी, क्योंकि समाज से भी बचना था कि भाई इतने ख़ानदानी औरत को ये लकड़ियाँ क्या चुन रही है। तो जब सब लोग वहाँ से आ जाते थे तो मगरिब बाद ये जाती थी चुनचान के लाती थी। और मोहम्मद सल्लम की आदत थी कि तहज्जुद के वक्त में हरम में जाते थे तो अंधेरा अंधेरा, तो ये चलेंगे तो पाँव में कांटा चुभेगा। अब हसद का तो कोई इलाज ही नहीं है। कई मरतबा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है उनको जाके बोले कि चची ये हमसायगी का तो ये कोई ये नहीं है, और ये रिश्तेदारी का भी तो ये कोई मतलब नहीं है। और उसकी इंतहा जब हो गई है, जब अब्दुल्ला का इंतकाल हुआ है, तो खुशी मनाते गया कि मोहम्मद अब्तर हो गए, मोहम्मद अब्तर हो गए, मोहम्मद अब्तर हो गए। तो अल्लाह ताला ने उसके लिए इसमें नाजिल किया, इन्ना आतीना कल कौसर फसल लिल रब गवनहर इन्ना शानिया गवलब। इसके बाद जो है 3-4 साल चौथा साल ये चल रहा था टशन का, कि अचानक जो है 5वें साल का जो हज का मौसम आने लगा। अब हज का मौसम आया तो पूरा अरब से लोग आएंगे और डिफरेंट टाइप से आएंगे, और उसमें अच्छे भी आएंगे बुरे भी आएंगे, और हाजी लोग तो अच्छे ज़्यादातर अच्छे नहीं लोग होते हैं। तो लोग समझ गए कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो मानेंगे नहीं, आए इनको किसी से घेर भी लोगे तो जो है अबू बकर वगैरह का काम करेंगे ही रज़ी अल्लाह ताला। तो भाई कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा, ऐसे तो जो है अगर लाइट ही लोगे तो ये जो है जो इसको राख समझ रहे हो वो खाक बना देगा तुमको, कुछ ना करो। तो दारुल नदवा मीटिंग हुई, भाई कुछ ना कुछ करो, तो क्या करो। तो भाई ऐसा करते हैं कि हम इनके खिलाफ कोई भी ब्लेम लगाते हैं तो हर आदमी एक ही बोले। तो वलीद बिन मुग़ीरा जो था वो बहुत टैलेंटेड आदमी था, बहुत सीनियर था, बहुत जीनियस था, खालिद बिन वलीद के वालिद। अब वो अपना इकलौता था लेकिन उसके 10-12 बेटे थे। तो बोले भाई आप सदर रहेंगे और आप ही फैसला करेंगे। तो उसने कहा कि देखो भाई सब लोग मुत्तफ़िका तौर पर एक चीज़ जो डिसाइड करो, ताकि बाहर वाले आने को सिर्फ एक ही बात बताएंगे, वरना तुम कुछ और बोलोगे, तुम कुछ और बोलो तो तुम इसका उसको झुटला दोगे, तो फिर लोग कहेंगे भाई आप लोग खुद कन्फ्यूज़ हैं उसके बारे में, तो हमको खुद से मिल लेने दो। तो कहाँ ये बात मशवरा बहुत अच्छा है। तो बोले कि अच्छा ठीक है, बोलिए कि तुम लोग बताओ क्या बोलें। बोला कि हम लोग प्रचार करेंगे ये काहिन है, कहानत करते हैं, क्योंकि कलाम में दम बहुत है, जो सुन लेता है उनका फैन हो जाता है। तो बोला नहीं कहानत से नहीं काम चलेगा, वो तो कहानत वगैरह को मैं जानता हूँ कैसे लोग होते हैं, ये तो अजीब मामला है। तो दूसरे ने कहा कि हम बोलेंगे कि ये शायर है। कहा नहीं, शायर के सारे जो है क्वालिटी हम जानते हैं, शायरी ऐसी नहीं होती है। किसी ने कहा कि हम कहेंगे पागल है। कहा नहीं पागल को जो इनसे मिलेगा फैन हो जाएगा, पागल कैसे बोल सकते। तो फिर किसी ने कहा कि हम बोलेंगे जादूगर है, इनके कलाम में जादू है, जो सुनता है उसको जादू कर देते हैं, उसका दिमाग ही माफ़ इन्हीं के पीछे लग जाता है। उसका जादू भी नहीं है, जादूगर तो जानते हो जादू दिखाने के बाद फ़ौरन कहता पैसा लाओ भाई, आ इनकी तो दावत ही अमा असल मलिम, हम तुमसे कोई पैसा नहीं मांगते। तो फिर बोले कि तो आप ही बताइए तो फिर क्या बोलें हम लोग। तो फिर कहा अच्छा ठीक है, सोचने का मौका दो। तो सोचा, मुंह बिछेड़ा, क्या करें, हक बात तो उसको मालूम थी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बात सही है, लेकिन फिर भी ब्लेम लगाना है, क्या लगाना है। सारे चीज़ बाद लास्ट में कहा कि भाई ठीक है, कुछ नहीं जमता है तो ये कहेंगे हम लोग कि जादूगर है, इसके कलाम में जादू है, जिसको ये सुना देता है 50 से सुनाता है तो 25 इसका फ़ैन हो जाता है। तो उसका सूरह मुद्दसिर में अल्लाह ताला ने जो है नक्शा खींचा है। इतना गुस्सा आया है अल्लाह ताला को कि ज़रनी व मन खलक तो वही दा, मुझे छोड़ो और उसको भी छोड़ो जिसको मैंने इकलौता पैदा किया था, और वजअल तो लहु
मजाल तो मालम ममदूदा, जिसके लिए मैंने बहुत सारा माल दिया था, वह बनीना शहूदा और हाजिर रहने वाले बेटे दिए थे, वह मैं हत्ता तमहीदा और उसको बहुत सारे कुशादगी भी अता की थी, सुम यदमा नजीदा कल्ला अब फिर चाहता कि मजीद भी मैं और नवाजू, अल्लाह कल्ला हरगिज नहीं, इन्नहु काना ले आयात ना अनीदा, बेशक वो मेरी आयात का अब इनकार करता है, तो सऊर हकू सऊदा तो हम तो उसको अब बहुत मुश्किल चढ़ान चढ़ाएंगे, इन्नहु फक्कर अब यहाँ से उसका नक्शा अल्लाह ने खींचा है, उस वक्त तो कैमरा था नहीं कि फौरन नक्शा ले लेते थे, अल्लाह ताला अल्फाज से नक्शा खींचे, इन्नहु फक्कर वो गौर किया, वक़द्दर और अंदाज़ा लगाया, फ़क़त लकै फ़क़द्दर अब वो बर्बाद हो कैसा अंदाज़ा लगाया, सुम्मा कुतल कई फ़क़द्दर फिर बर्बाद हो कैसा उसने अंदाज़ा लगाया, सुम्मा नज़र फिर उसने सारे से लोगों को देखा, सुम्मा अबस फिर वो मुंह बसेड़ा, वह बसर और पेशानी सुकड़ दिया, सुम्मा अदबर फिर पीछे हटा, वस्तकबर और तकबर किया, फ़क़ाल इन हाज़ा इल्ला सिहरुन युसर लास्ट में कहा कि ये नहीं है मगर एक जादू, इन हाज़ा इल्ला क़ौलुल बशर ये नहीं है मगर बशर का कलाम है खुदा का कलाम नहीं। तो यहाँ से मामला फिर क्या हुआ तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक जो है हम बताएंगे आपको। अब यहाँ से जो है इस्लामी स्ट्रगल बिल्कुल जब मझधार में कूद गई है, अब यहाँ से जो है अबू तालिब से आकर के बारगेन करेंगे, तो इंशाल्लाह जो है जो उसमें नेक्स्ट वीक में जो है हिजरत हबशा भी होगी, क्योंकि अब्बास से नहीं हुआ था, अब जो है ये लोग दूसरी हरकत पर आएँगे, मार पीट ग़ुलामों का सताना ये कमेंट पास करना ये सारी चीज़ें, तो हिजरत हबशा के पूरा वाकया इंशाल्लाह हम नेक्स्ट हफ्ता जो सुनाएंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इन तमाम सुनने और कहने से जो है अल्लाह ताला हम लोगों के दिलों में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत और मोहब्बत को जो है उजागर करें, क्योंकि ये एक बात जान लीजिए पत्थर की लकीर कि जिस पर्सनालिटी के बारे में आप अपने अंदर या अपने बच्चों के अंदर मोहब्बत जनरेट करना चाहते हैं तो उसके लिए लाजमी है कि उसके बारे में आपको जानकारी हो। मोहब्बत आदमी को उसी से होती है, क्योंकि इंसान का नेचर है कि वो खूबियों से मोहब्बत करता है खामियों से नफरत करता है। तो आप किसी पर्सनालिटी से आपको मोहब्बत करनी है या बच्चों से करानी है तो उसकी खूबियां सामने लाएंगे तभी तो मोहब्बत करेंगे। एक यहाँ पे तस्वीर लगा दीजिए वो APJ अब्दुल कलाम की तस्वीर हो, अब एक बच्चा है वो APJ अब्दुल कलाम नहीं जानता कि ये क्या है साइंटिस्ट, एक बच्चा है जो जानता है तो दोनों को देखने में फ़र्क होगा कि नहीं होगा, एक कहेगा कि यह है कोई, एक अरे अच्छा APJ अब्दुल कलाम साहब, तो क्यों वो जो उसका अजमत देगा, वो इस वजह से कि वो जानता है APJ अब्दुल कलाम है, उनका बैकग्राउंड जानता है, उनका कारनामा जानता है, तब उसको रिस्पेक्ट देगा ना। और जो बच्चा जानता ही नहीं कि क्या है तो सोचेगा एक है पूर्वज का कोई आदमी है। तो इसी वजह से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अजमत ठीक है ब्लाइंड फेड तो हम फैला दिए बच्चों में, अपने बच्चों में डाल दिए कि हाँ ये बहुत अजीम है बहुत अजीम है, लेकिन क्या अजीम है, क्या किए हैं उन्होंने, ये कारनामे अगर लाएंगे तो फिर जो है वो लिविंग फेथ आ जाएगा, फिर वो बर्निंग फेथ आ जाएगा, फिर वो जो कमिटमेंट वाला अंदर मोहब्बत घुसेगी तो वो किसी के फुसलाने से नहीं फंसेगी। आज मुझसे लोग कहते हैं कि बच्चियां जो है दूसरे से शादी कर रही हैं, इधर जा रही हैं, गैरों के हाथ जा रही हैं, कुछ क्या सॉल्यूशन, मैं कहा सॉल्यूशन आप उनके अंदर भरे नहीं कुछ, जब वो क्लीन स्लेट थी तो उनके स्कूल में भेज दिए, बस मोहम्मद से हमारे एक प्रोवाइड जैसे उनके इंग्राम है रहीम जो है, आप जो है उनके हत्ते चढ़ जा रही हैं तो आप समझ रहे हैं कि कैसे हुई होगी, अब हम जागो, और जब वो जो है उधर से हादिया लेकर के आ रहे थे तो इधर से सादिया को तो जाना ही था, जब वन वाइफ वन मैन रखेंगे और लड़का जो है मुसलमान लड़का जो है वहाँ से जो है लड़कियों से बुला बुला के शादी करेगा तो इधर की लड़की कहाँ जाएगी, तो उधर से हादिया आ रही इधर से सादिया जा रही। तो उस लिहाज से आप अगर बच्चों को बच्चियों को बिल्कुल जो है कुरान और हदीस की जो तालीमात बिल्कुल अंदर भेज जो डाल देंगे तब उसके बाद जो है वो कहीं भी जाओ दुनिया हिला नहीं सकेगी उसको, वरना अगर तालीम ऊपर ऊपर खाली रहेगी खाली जो है मजहब